व्यक्ति किसी से प्रेम करता था, नित्य उसके घर जाता था सायंकाल 5 बजे, जाकर दरवाजा पीटता था बाहर से, भीतर से आवाज आती थी कौन है? कहता था मैं हूं। भीतर से केवल एक ही ध्वनि निकलती थी कौन है? वो कहता था मैं हूं, मैं हूं। गेट खुलता नहीं था। कई दिन हुआ, रोज जाए बजावे, प्रश्न आवे कौन है? ये कहता था मैं हूं, गेट नहीं खुलता था। एक दिन अपने गुरुजी के पास जाकर रोने लगा। गुरुजी बोले आज खुलेगा, आज खुलेगा। मैं कैसे गुरुदेव? भीतर से एक ही प्रश्न आता है कौन है? मैं कहता हूं मैं हूं, गेट खुलता नहीं है। गुरुजी ने कहा जब प्रश्न आवे कि कौन है तो आज कहना तुम हो, गेट खुल जाएगा।